ये एक साइकिल मेरे पास ये आई थी मरम्मत के लिए, आप चेक कर सकते हैं। इसका भी मसला था डिस्क ब्रेक का, इसकी भी रनिंग चेक कर सकते हैं आप। बाकी ये शार्प वाली बुश वाली साइकिल होती है, ये इसमें लूजिंग बहुत ज़्यादा हो गई थी, ये टोटल हिल रही थी। ये इसको भी मुकम्मल सेट कर दी है। आगे वाली डिस्क ब्रेक भी ओके है। बाकी मुकम्मल साइकिल को टाइट कर दी है, सीट चेंज की है इसकी।